नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ सिराज। आप देख रहे हैं टेक बस चैनल। आज हम आपके लिए लाए हैं Redmi 5A का अनबॉक्सिंग, जो कि देश का स्मार्टफोन Redmi ने बताया। तो ये हैंडसेट मैंने बुक किया था पिछले 7 दिसंबर को और आज 11 दिसंबर को मुझे मिल गया है हैंडसेट। तो चलिए इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। पहले इसे खोल लेते हैं। तो ये है स्मार्टफोन MI 5। इस बॉक्स को हम साइड में रख देते हैं और आपको दिखाते हैं कि कैसा कुछ बॉक्स मिल रहा है हमें। यहाँ पर लिखा है Redmi 5A, ऊपर MI का ब्रांडिंग और इस साइड में Redmi 5A और पीछे की तरफ है Redmi 5A 5 इंच डिस्प्ले, HD डिस्प्ले, 13 मेगापिक्सल रियर कैमरा और डेडिकेटेड माइक्रो स्लॉट मिल रहा है इस हैंडसेट के अंदर और स्नैपड्रैगन की 425 प्रोसेसर। और यहाँ कुछ स्पेसिफिकेशन लिखा है इस हैंडसेट का। तो MRP यहाँ पर दिख रहा है कि 6,499 रुपये, लेकिन इस हैंडसेट को मैंने फ्लिपकार्ट से बुक किया है 4,999 रुपये में। तो इसे फटाफट से ओपन करते हैं और देखते हैं। ये मेरा 2GB 16GB का वर्सन है, ग्रे कलर का। तो इसे पहले रैप जो है वो मैंने इसका रैप हटा दिया और यहाँ पर सील है। इस सील को हम अभी काटेंगे। और इस तरफ भी एक सील है। सील को कट कर दिया और ये है देश का स्मार्टफोन Redmi 5A। तो इसे हम पहले देखते हैं बॉक्स के अंदर और क्या क्या है। सेट को अभी साइड में रखते हैं। बॉक्स के अंदर है कुछ पेपर्स वगैरह और उत्तरी। इसके अंदर चार्जर कहाँ पर है भाई? तो डाटा केबल है, यहाँ पर देखते हैं है कि नहीं। सिम इजेक्टर टूल और हाँ, चार्जर यहाँ पर है। और कुछ नहीं बॉक्स के अंदर। चार्जर है, फोकस में थोड़ा गड़बड़ हो रहा है। चार्जर है 5 वोल्ट 1 एम्पियर आउटपुट। डाटा केबल हम साइड में रख देते हैं और सीधे चलते हैं हैंडसेट की तरफ। और हैंडसेट ऐसा कुछ दिखता है। वह पीछे की तरफ एक कार्ड दिया गया है। साइड में वॉल्यूम रॉकर और पावर बटन। ऊपर है एयर ब्लास्टर और सेकेंडरी माइक्रोफोन और यहाँ पर 3.5 mm हेडफोन जैक। और इस तरफ दोनों ट्रे है। अभी इसको खोल कर देखते हैं कौन सा वाला क्या है। खोलते हैं तो हाँ जी हाँ दोस्तों, ये सिम ऑन और माइक्रो स्टिक कार्ड स्लॉट है और
ऊपर की तरफ सिम 2 ही होगा। ये सिम 2 का ट्रे है। इसे हम वापस रख देते हैं वहीं पे। जी हाँ दोस्तों, ये कोई मेटल बॉडी नहीं है, ये एक प्लास्टिक से बना एक फ़ोन है। पीछे की तरफ 13 मेगापिक्सल रियर कैमरा और साथ ही साथ LED फ्लैश है, और नीचे स्पीकर है। तो फटाफट, और सॉरी, सामने एक 5 मेगापिक्सल के सेकेंडरी कैमरा और यहाँ पर सेंसर वगैरह कुछ है। तो फटाफट से ये हैंडसेट का हम ऑन कर लेते हैं, देखते हैं। दोस्तों इसी के साथ एक और फ़ोन का भी अनबॉक्सिंग करूंगा मैं आज, जो कि Redmi 4 है। ऑन होने में थोड़ा वक्त लगेगा। दोस्तों यहाँ पर मैं वीडियो पॉज कर रहा हूँ। सेट ऑन होने पर आपको बताता हूँ। मैं जो फटाफट सेट का सेटअप है वो मैं रेडी करके आपको कैसे दिखाता हूँ। मेरा सेट रेडी होने ही वाला है। जी हाँ दोस्तों, मेरा हैंडसेट रेडी हो गया। तो पहले आपको दिखाते हैं इसका कॉन्फ़िगरेशन। इसके लिए हम सेटिंग में चलेंगे। सेटिंग में जाकर अबाउट फोन पे जाकर देखेंगे डिवाइस नेम रेडमी, मॉडल नंबर Redmi 5 है, और एंड्रॉयड वर्जन जो भी है 7.1.2 नोवेल, और एंड्रॉयड से टूथपैच है 2017 के अक्टूबर के हैं, और MIUI वर्जन 9.1 है। हैंडसेट के 2GB और इंटरनल मेमोरी 16GB के अंदर 0.88GB अभी अवेलेबल दिखा रहा है। तो हम वापस चलते हैं, आपको दिखाते हैं कुछ फ़ोटो सैंपल। तो दोस्तों आपने देखा कि Redmi 5 है, जो Redmi ने बताया कि देश का स्मार्टफोन है वो कैसा है, आपको दिखाने की मैंने कोशिश की, और कुछ फ़ोटो सैंपल भी लिए। ये था मेरा अनबॉक्सिंग। आप देखते रहे टेक बस। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। आज के लिए इतना ही। Thank you.